आज हम बनाने वाले हैं हमारे स्टंट के लिए ट्रैक्टर। तो हम ये गियर बॉक्स यूज करेंगे आरसीमो का कार का, जो काफ़ी अच्छा आता है और थोड़ा मजबूत भी आता है और ऊपर और ये थोड़ा स्पीड भी अच्छी खासी रहती है, पावर भी साथ ही साथ, तो इसका यूज करेंगे। तो ये हमें साथ मिल जाता है। तो हम इसके अंदर यूज करने वाले हैं हमारे 7 वोल्टेज की बैटरी, इसी की है मौका की, और ये वाला कंट्रोलर यूज करेंगे। तो करते हैं शुरू। इस गियर बॉक्स का मेंटेनेंस बहुत कम आता है, ना के बराबर आता है, तो इसलिए हम यही यूज़ करने वाले हैं।
गेयर स्टीयरिंग का ये पूरा सिस्टम घर पर बना के तैयार किया है, क्योंकि हमारे जो सिस्टम था मोका के अंदर वो थोड़ा अलग था इसलिए। तो उसके अंदर ये वाली मोटर लगी हुई थी जो हम यूज़ नहीं कर सकते, ये हम दूसरे ट्रैक्टर में यूज़ करेंगे क्योंकि ये बहुत पावरफुल है। तो इसके गेयर भी बहुत अच्छे हैं। तो मैंने ये पूरा सेट घर पर बनाया, तो इस चीज़ की ज़रूरत पड़ी है जो हमारे गाड़ी के अंदर ही मिला है। और ये लगा दिया मैंने डायरेक्ट रोड पे जहाँ हमारी स्टीयरिंग घूमती है, तो यहाँ पर डायरेक्ट नीचे लग जाएगा टायरों में, स्टीयरिंग में। तो ये कुछ अलग से जो सिग्नल भेजने का काम करते हैं हमारे कंट्रोलर के अंदर, जिसमें ये बताते हैं कि कितनी स्टीयरिंग घूमनी चाहिए कितनी नहीं। तो सिग्नल देते ही ये घूमती है, उस हिसाब से ये अंदर कुछ इस तरीके से अलग अलग तार लगे हुए, जो लेफ़्ट साइड के लिए अलग है। तो रेड है लेफ़्ट साइड में उतनी घूमेगी जितनी ज़रूरत हो, एक्स्ट्रा नहीं घूमेगी, उसको रोक के रखता है। तो हम बटन छोड़ेंगे तब ये अपने आप सीधा हो जाएगा, तो हमारी स्टीयरिंग अपने आप सीधी हो जाएगी ट्रैक्टर की। तो ये लगता है एक तार सोल्डिंग पर ऐसे उतर गया, जिसे वापस सोल्डिंग कर देंगे। ये एक येलो और एक ब्लैक, ये 2 तार होते हैं जो सिग्नल का काम करते हैं इसके अंदर। ये मौका के अंदर ऐसे घूम के ऊपर हो जाती है, गाड़ी नीचे भी हो जाती है, उसमें काम करते हैं। तो उसके हिसाब से ये इस तरफ, यानी गाड़ी ऊपर उठती है ना, तब ये राइट लेफ्ट का काम करता है। अगर गाड़ी जब नीचे रहती है तब ये राइट लेफ्ट का काम करता है, उस हिसाब से सेट करता है। और ये भी देखते हैं कि गाड़ी पूरी ऊपर और नीचे करनी होती है ना, उसमें सेटिंग का काम करते हैं कि गाड़ी हाँ अभी ऊपर है या अभी नीचे है। जैसे कभी कभी ये इनमें से एक भी तार टूट जाए ना, तो गाड़ी ऊपर नीचे होती रहेगी, रुकेगी नहीं। तो उस चीज़ का काम करते हैं ये कुछ 3 वायर हैं जो हमारे ग्रीन, रेड और वाइट, ये सिग्नल का काम करते हैं। रेड और वाइट ये सिग्नल का काम करते हैं, जो राइट और लेफ्ट का बताते हैं। तो ये हमारे कंट्रोलर में लगेगा। जैसे ये पूरी सर्वो मोटर काम करती है वैसे काम करेगी। ये मोटर मैंने अलग से फिट किया है और ये कुछ अलग से सेट किया है, क्योंकि मुझे वोल्टेज कम करने थे। तो मैं बता नहीं सकता कि कितने वोल्टेज कम हो रहे हैं, क्योंकि हम जब मीटर से नापेंगे तब वो उतने वोल्टेज बताएगा, इनमें कम नहीं बताएगा। तो ये थोड़े वोल्टेज कम कर देते हैं, तो मोटर के आरपीएम के हिसाब से पता चल जाता है कि कितने वोल्टेज कम हो रहे हैं। तो उस हिसाब से मैंने इसे बना के रेडी किया। इसमें अभी ग्रीस करना बाकी है, जो मैंने कल में सिर्फ ये बन के रेडी हुई है, जो काफ़ी टाइम लग गया सेट करने में। तो बार बार हो भी नहीं रही थी, इसलिए वीडियो भी शूट नहीं हो पाया, बार बार डिलीट करना पड़ रहा था, इसलिए तो मैंने सोचा कि ऐसे आपको बता दूंगा। तो ये हमारे गाड़ी के अंदर मिले, कंट्रोलर के साथ ही थे, उसके हिसाब से मैंने यहाँ पर फिट कर दिए। जो हमारे गाड़ी ऊपर नीचे होती है वो इस बटन से काम करती है, जो बटन हम हटा देंगे, क्या पता गलती से दब भी गया तो स्टीयरिंग तोड़ सकता है, क्योंकि 7 वोल्टेज से चलने वाली है मोटर, तो बहुत ज़्यादा पावर जनरेट करेगी इसलिए। तो हम राइट लेफ्ट का भी रखेंगे। तो आपको बता देता हूँ ये कैसे काम करती है। उससे पहले मैं ये तार वापस सोल्डिंग कर देता हूँ। तो मैंने वापस सोल्डिंग कर दिया हमारे तार को। अब मैं लगा देता हूँ, यहाँ पर लगा देता हूँ मोटर के वायर, और ये लग जाएंगे यहाँ पर, जो हमारे इस मोटर स्टीयरिंग वाले के सिग्नल भेजते हैं, और ये लग जाएगा यहाँ पर। तो एक बार चेक कर लेता हूँ, ये देख सकते हैं हम बटन को, जैसे मैंने राइट किया है तो ये राइट में घूम के रह गई, मैं ऐसे छोड़ूंगा वापस बीच में आ जाएगी। लेफ्ट किया तो जब तक ये लेफ्ट में रखूँगा तब तक लेफ्ट में रहेगी, छोटी वापस बीच में आ जाएगी। तो इस तरीके से हमारी सर्वो मोटर की तरह ही काम करेगा, जिसमें हमको बहुत अच्छी रिस्पांस मिलेगी ट्रैक्टर को हाई स्पीड में कंट्रोल करने की। जब हम बटन छोड़ देंगे तो अपने आप बीच में आ जाएगा। इससे तो ये है कि कंट्रोल अच्छा रहेगा हमारा ट्रैक्टर का हाई स्पीड में, तो उस हिसाब से बहुत अच्छा है। तो अब मैं करने वाला हूँ इसे सेट। मैंने कल ही बना लिया था इसे, लेकिन क्या कल रात ज़्यादा हो गई थी, मैंने सेट नहीं किया, तो ऐसे में तो आज हम इसे सेट करने वाले हैं। अभी शाम हो रही है तो इसे टेस्ट नहीं कर पाएंगे, इसलिए कल टेस्ट करेंगे कैसा चल रहा है। तो वैसे आपको वीडियो में पता नहीं चलेगा, वीडियो तो एक ही वीडियो बनाई है तो उसमें। तो अब इसे आपको फिट करके दिखाते हैं कैसे फिट करेंगे हम इसे।
है।